जन्नत तो सभी मांगते हैं, पर मिली हुई जन्नत की कदर कोई नहीं करता। खुदा ने यह सिफत औरत को बख्शी है कि वो पागल भी हो जाए तो औलाद याद रहती है। कभी माँ बाप याद आएं तो बहन भाई मिलकर बैठा करो। किसी के चेहरे पर माँ मुस्कुराती नजर आएगी तो किसी के लहजे पर बाप। फिर तेरे गम को छुपाने का बहाना ढूंढा, फिर किसी कब्र पे जा बैठे बड़े बैन किए। माँ एक ऐसी बैंक है जहां आप हर एहसास और दुख जमा कर सकते हैं। अपने वालिद से हम कलाम रहो, यूं वो बूढ़ा जवान रहता है। ममता की तारीफ ना पूछो, चिड़िया सांप से लड़ जाती है। आईना देखकर खुश हैं मेरी आंखें बेहद, आईना देखकर खुश हैं मेरी आंखें बेहद। मेरे चेहरे में मेरी माँ की मुशाहबत भी है। माँ से मोहब्बत करो, क्योंकि माँ की परेशानी देखकर अल्लाह ताला ने सफा मरवा को हज का रुकन बना दिया। कुछ पल बैठा करो अपने बुजुर्गों के पास, हर चीज गूगल से नहीं मिला करती। रौनक माँ बाप से ही होती है, उनके जाने के बाद चाहे जितनी भी आसाइशें हों, चेहरे पे यतीमी आ ही जाती है। माँ की एक आदत खुदा से बहुत मिलती है, दोनों ही माफ कर देते हैं। माँ बाप के पास बैठने के दो फायदे होते हैं, एक आप कभी बड़े नहीं होते, दूसरा वो कभी बूढ़े नहीं होते। मैंने ममता को तब देखा जब उसकी मौत की चंद समातें बाकी थीं। वो सरकारी अस्पताल के बेड पर पड़ी थी, सांप ने काटा था, जहर चढ़ने से दांत गिर चुके थे। डॉक्टर आया तो करीब होने का इशारा किया। डॉक्टर ने जब कान करीब किया तो कहने लगी, सस्ता टीका लगाना, मेरे बेटे की जेब खाली है।